बंगाल झारखंड सीमा पर स्थित डुबुरडीह चेक पोस्ट पर कल से ही नाकेबंदी की गई है। झारखंड की तरफ से आने वाले किसी भी बड़े वाहन को बंगाल में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जा रही है, जिससे इन वाहनों के चालक बेहद परेशान है। हालांकि इस बारे में आसनसोल दुर्गापुर पुलिस के DCP ट्रैफिक PVG सतीश ने बताया कि बाढ़ प्रभावित मिदनापुर की तरफ भारी वाहनों की आवाजाही पर रोक लगाई गई है। घटना की सूचना पाकर कुलटी के भाजपा विधायक डॉक्टर अजय पोद्दार मौके पर पहुंचे और उन्होंने घटनास्थल पर मौजूद पुलिस अधिकारियों से जानना चाहा कि झारखंड की तरफ से आने वाले भारी वाहनों को क्यों रोका जा रहा है। जब उन्होंने पुलिस अधिकारियों से इस कार्रवाई के लिखित आदेश को दिखाने की मांग की, तब पुलिस अधिकारी लिखित आदेश की कॉपी नहीं दिखा पाए। इसके बाद डॉक्टर अजय पोद्दार के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा सड़क पर उतरकर पुलिस की कार्रवाई का विरोध किया जाने लगा। उन्होंने झारखंड की तरफ से आने वाले भारी वाहन चालकों को आगे आने के लिए कहा। इस पर डॉक्टर अजय पोद्दार के साथ पुलिस अधिकारियों की बहस हो गई। इसके बाद डॉक्टर अजय पोद्दार ने बताया कि पुलिस के शीर्ष अधिकारियों ने उन्हें बताया कि आज शाम से बंगाल झारखंड सीमा फिर से खोल दी जाएगी। डॉक्टर अजय पोद्दार ने साफ कहा कि अगर ऐसा नहीं किया जाता तो भाजपा फिर आंदोलन करेगी। हठात पश्चिम बंगाल सरकार व्हीकल डिसीजन ममता बनर्जी पूरे झारखण्ड थे जो गाड़ी आसबे जाबे नहीं तो झारखण्ड थे जो गाड़ी आसबे तो झारखण्ड गाड़ी तो नहीं এটা দিল্লি পঞ্জাব হরিয়ানা মহারাষ্ট্র সব জায়গা থেকে পেঁয়াজ ফ্রুট সব নিয়ে এসছে হাজার হাজার ড্রাইভার 15-20 হাজার ড্রাইভার না খেয়ে দে বসে আছে গাড়িতে এটা কি আপনি বন্যা বলছেন আর্টিফিশিয়াল বন্যা 200 mm বৃষ্টি হয়েছে 3 দিনের ভিতরে টানা বৃষ্টিতে কোনো জায়গায় জলে প্লাবিত হয়ে যেতে পারে আর আপনি যে বাঁধগুলো বানিয়েছিলেন দিদি সে বাঁধগুলোর তো অবস্থা সব ভেঙে গেছে এই জন্য জল ঢুকেছে ডিবিসির জল যতটা জমা হয় সেটা দুর্গাপুর ব্যারেজে হয় আর 12 মাস চাষ হয় তো আপনার কিছু যদি সব সময় আপনি লাভ নেবেন তো কোনো সময় ক্ষতিও হতে পারে সেটা ডিবিসির কোনো যাওয়া আসা নেই এই তো ন্যাশনাল ক্যালামিটিস যদি বৃষ্টি মানে অস্বাভাবিক বৃষ্টি যদি হয়ে যায় তাতে তো মানুষের কিছু করার নেই এই অস্বাভাবিক বৃষ্টির জন্য হয়েছে কিন্তু হাজার হাজার ইয়ে ট্রাক ড্রাইভার ও ট্রাকগুলোকে আটকে রেখেছেন এ তো নর্থ ইস্টকে আপনি ডিপ্রাইভ করছেন আপনার ব্যথা মণিপুরের জন্য ব্যথা আছে এখন তো 7টা স্টেট নর্থ ইস্ট স্টেটের সমস্ত গাড়ি তো ওখানেও যাবে আপনি তো সব আটকে দিয়েছেন তার মানে আপনার নর্থ ইস্টের জন্য কোনো ব্যথা নেই আপনি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টকে দায়ী করছেন আপনার তো ইন্ডি গঠবন্ধনের ঝাড়খণ্ডের গভর্নমেন্ট আপনি ঝাড়খণ্ড গভর্নমেন্টকে কেন বলছেন না সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের তো কী যাওয়া আসা আছে নিজে সামলাতে পারছেন না আরজিকার মেডিকেল কলেজ থেকে ধ্যান অন্যদিকে নিয়ে যাওয়ার জন্য এসব নাটক চলছে এখন কিছু বিশেষ কথা হয়নি তারা বলছে সাহেব জানে কে সাহেব আছে আমি দেখি ভাই কোন সাহেবের কাছে কত রিটার্ন অর্ডার আছে রিটার্ন অর্ডার দেখবো আমরা কী কথা হলো বললো স্যার আমরা তো সিকিউরিটিতে আছি ট্রাফিক বলতে পারবে ট্রাফিকের সঙ্গে কথা বললো বলে আমার সাহেব বললো সাহেবের কাছে রিটার্ন অর্ডার আছে তো পাঠাও ভাই রিটার্ন অর্ডার ভাই সবাইকে যেতে দাও সেব আছে ড্রাই ফ্রুটস আছে তোমার অ্যাপেল আছে নাশপাতি আছে তোমার পশ্চিমবাংলায় তো পেঁয়াজ হয় না ও আসছে তো এখানে যদি সব বন্ধ করে দাও তো নর্থ ইস্ট অ্যান্ড বাঙ্গাল সমস্ত ডিপ্রাইভ হবে ওর কিন্তু সাথে সাথে এই 10,000 ট্রাক যে দাঁড়িয়ে আছে 10,000 লোকের একটা ট্রাকের 2-3টা লোক থাকে মানে 30,000 লোককে আপনি এই রোদের মধ্যে না খাওয়া না দেওয়া জল নেই এই কী অবস্থায় ফেলেছেন এটা ডেমোক্রেসি নয় ডেমোক্রেসিতে এভাবে হতে পারে না এটা সংবিধানের বিরুদ্ধে আপনার কি মনে হচ্ছে যে এই কারণে কি বাজারের দামও কি বৃদ্ধি বাড়তে পারে নিশ্চয়ই বাড়বে আমি তো একটাই বললাম আরজিকর থাকে ধ্যান হাঁটাবার জন্য জনতাকে ভ্রমিত করার জন্য এটা পদক্ষেপ নেওয়া হচ্ছে চারদিকে ঘুরে ঘুরে 100 ক্যামেরা নিয়ে একটুকু জ্বলে একটুকু নামলো এই ভেসে গেছে আরে যাও না ভিতরে যাও না ভেসে গেছে তো 100 ক্যামেরা নিয়ে যাবার কি দরকার আছে কাল 3:30 বাজে কে বাদ ইয়াহ পে রোক দিয়ে গয়া কা বুলাই দিলো इनने बोला जैसे बोला कुछ नहीं हमसे जैसे गाड़ी आधा बैरिकेड लगा था हमको इधर से टर्न इधर कर दिया वापस हमने कहा हमने कोलकाता जाना है मंडी का माल है सेब लोड है बोलते इधर को जाओ हम उधर से वापस गया परे टूल के पास टूल से फिर वापस आया रिटर्न करके इधर
इधर जाम लगना शुरू हो गया। फिर हम इधर आ गया, पता कर मैं सर क्या हो गया, बोलता कुछ नहीं कुछ नहीं। फिर शाम को जो हमें 8 बजे पता चला, जब मीडिया का भाई लोग यहाँ पहुँचे, मीडिया वालों ने कन्फर्म किया तो उन्होंने कहा कि बाढ़ आ गया है। हमने कहा बाढ़ तो आया नहीं है, बारिश तो हुआ नहीं, बाढ़ कहाँ से आ गया? तो उसके बाद फिर पता चला कि जैसे डैम का पानी छोड़ा था, उस वजह से जो है रोड टूट गया। हमें पता कि रोड बंद है, रोड खत्म हो चुका है, आगे गाड़ी नहीं जाएगा। तो अभी आप लोग क्या क्या लगा, आप लोग क्या चाहते हैं? हम लोग चाहते हैं कि गाड़ियाँ छोड़ो, कच्चा माल लोड है हमारी गाड़ियों में, सेब भरा हुआ है, 25-25 लाख का लाइबिलिटी पड़ जाएगा हमारे ऊपर, कहाँ से पूरे करें? किराया तो भाड़ा तो खत्म हो गई, ऊपर से हमारी गाड़ी को किराया तो खत्म हो गया, ऊपर से वो जो माल सड़ रहा है उसके हमारे ऊपर डाल देगा ना, गाड़ी खड़ी कर देगा मंडी में। आप लोग कहाँ से आ रहे हो? मैं शिमला से आया हूँ सर, रोडू से। कहाँ जा रहे थे? मैं कोलकाता मछुआ मंडी। तो अभी बात हुआ प्रशासन से? कोई प्रशासन से तो आप मीडिया वाली बात करें, बाकी तो कोई बात नहीं कर रहा। हमें देखो आप लोग क्या कहा गया? हमें कहा गया कि अभी कुछ नहीं कहते, 3 दिन के लिए बंद कर दिया गया है और तीसरे जो भी आगे से इन्फॉर्मेशन दिए जाएगी उसके बाद ही हम बात करते हैं, तब तक हम कुछ नहीं बता सकते हैं। मेरा नाम नवाब है और मैं यही कहता हूँ कि जब भी कोलकाता के लिए गाड़ी कोई भरे, कोई कोलकाता सामान लेके मत आओ, यहाँ पे परेशान किया जाता है बंगाल में जाके, झारखंड का लेके आ जाओ, खुशी से लेके आओ, लेकिन कोलकाता का माल कभी भरो ही मत गाड़ी में, यहाँ का तो सारा भाड़ा खत्म हो रहा है। बताओ अब हम वापस शिमला जाना किस तरह जाएंगे? 60,000 खर्चा पड़ेगा, कहाँ से पूरा करेंगे? उसका माल सड़ चुका है व्यापारी का, अगला बोलता मैं भाड़ा काट के माल लिया, हम नहीं लेगा माल, क्या करेंगे हम? बताओ 25-30 लाख का लाइबिलिटी कहाँ से पूरा गाड़ी वाला? कहाँ से आ रहे हैं? पंजाब से आ रहे हैं, कलकत्ता जाएंगे। कौन चीज माल है? नाशपाती है। तो क्या दिक्कत क्या हो रहा है? दिक्कत क्या, रास्ते का परेशानी है, बोरा पानी आ गया, डैम छोड़ दिया है, उसकी वजह से जाम लगा रहे 72 घंटा का। कोई ड्राइवर भूखा है, कोई खाना खाया, कोई नहीं खाया। पीछे तो सर पानी भी नहीं मिल रहा, इधर में तो पानी की बचता है, वो तो पीछे में पानी भी नहीं मिल रहा। कितना दूर तक जाम लग गया? ये लग गया सर 20 किलोमीटर के आसपास होगा, नरसा पार हो गया, नरसा पार हो गया। कितना गाड़ी खड़ा होगा? बहुत गाड़ी लाइन लगा, 2,000-5,000 गाड़ी इकट्ठा हो गया, 20 किलोमीटर की लंबी लाइन लगी। क्या चाह रहे हैं? जाना क्या, अभी मैं तो बोल रहा हूँ अभी छोड़ दे, हम अपनी मंजिल में पहुँचे। आपका नाम? बलकार सिंह। बीजू मंडल की रिपोर्ट, PVTV न्यूज। नियमित अपडेट एवं दुनिया भर की ताजा खबरों के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।